सत श्री अकाल दोस्तों, तुहाडा स्वागत है साडे यूट्यूब चैनल पंजाब वैदर टीवी विच ते लैके हाजिर होए जी मौसम संबंधी ताज़ा अपडेट। पंजाब च कई थावां ते हुई कैनमैन अगले 24 घंटे तक इत्थे बारिश की संभावना। दोस्तों वीडियो नूं पूरी अंत तक देख लिओ, पूरी जानकारी तुहानूं मिल जाएगी। किसान वीर आ जिहड़े ध्यान नाल जरूर खबर नूं सुणन लास्ट तक जरूर देख लिओ। हाँ जी, कल दोपहर पंजाब विच धूड़ भरी हनेरी चलन तो बाद कई थावां ते कैनमैन भी हुई है, जिस नाल जिथे आम लोगों को राहत दा साह लिया है तो उत्थे ही किसानां दे साह सूते भी गए हैं। तो कणक की फसल नूं इस तेज़ हनेरी दे नाल काफ़ी नुकसान का सामना करना पिया है। पक्कियां फसलां विछण दे नाल कटाई विच नुकसान हो सकदा है। तो मौसम विभाग ने भी शुक्रवार नूं हनेरी ते बारिश की संभावना प्रगटाई सी, पर सवेरे धुप निकलण कारण मौसम नहीं बदलिया सी। पर खबर लिखे जाण तक लुधियाना में हुई कैनमैन तो बाद 32 डिग्री सैल्सियस रिकॉर्ड किया गया। पर हालांकि मौसम विभाग ने पंजाब भर में अगले 24 घंटे के विच तेज़ हवावां चलण ते हल्की बारिश की संभावना प्रगटाई है। तो कोई भी भारी मींह की संभावना नहीं है। फिलहाल तेज़ हवावां चल सकदियां हन ते हल्की बारिश किते किते हो सकती है। गर चमकना छट्टे पै सकते हैं। दोस्तों वीडियो नूं वध तों वध शेयर कर दिओ चारे पासे व्हाट्सएप फेसबुक ग्रुपां 'च। धन्नवाद।